Good evening and welcome. You're watching Breaking Views with me, Sanket Upadhyay. This is part of our election yatra in Gujarat, where today we have reached Vadodara, as it is called. Now, we all know that this is known as the cultural capital of Gujarat, the place which has a sprawling university, a campus culture. It is home to music, art, great architecture. For instance, this building that you see right behind me is only a part of it which you see right outside. The Lakshmi Vilas Palace looks gorgeous when you look at it in daytime. The Nyay Ghar, all sorts of, you know, beautiful lakes. That's really the identity of Baroda. But this election season, Baroda has become about rebels. That's a brand new identity. It has become the rebel capital for the Bharatiya Janata Party in Gujarat. As many as three of the rebels have decided to fight independently. So let us begin our election radar. So, the Bharatiya Janata Party decided to suspend 12 more people, which takes the tally to 18. So, of 182, 18 people have been suspended. Now, if you recall, the BJP had denied tickets to 38 of its MLAs. Many of them were claimants, many of them already existing MLAs, and 38 of them were denied this ticket. And someone else was given this ticket. So, a total of 19 rebels have been suspended in Gujarat. And now many of these rebels are contesting as independents. Baroda, which was the cultural center, has now become somewhat of a rebel hub, with three rebels in Baroda alone, in Vadodara alone. These include Dinesh Patel from Padra, Madhubhai Srivastav from Vagodia, and you will soon see what a colorful personality he is. A very controversial personality also. And Kuldeep Singh Rahulji from Savli. These were all very seasoned BJP MLAs and leaders, and they thought they'll get a chance this time around as well. But that did not happen. Now let's quickly tell you like a Vadodara at a glance. So there are 13 assembly segments in the region. Now post the delimitation exercise, in Baroda district now there are 10 assembly segments, but we're taking this reference from 2017. And in 2017, 4 seats were won by the Congress and 9 by the BJP. This time around, there is a new dynamic called the Aam Aadmi Party also. Now, let's quickly tell you what it means for individually these parties. For the BJP, as we told you, they're battling a major rebellion. There are attempts to broker peace with the rebels that failed. If you recall, Surat's very prominent leader and also the MOS home, Harsh Sanghvi, was sent to convince the rebels that failed that attempt. The rebel problem could have very, very crucial impact on these three seats. So could that be a worry for the BJP? For the Congress, they're pegging all hopes from the rural pockets. There are as many as 5 seats that that have rural voters. They're focusing on these 5 seats in the rural belt. They're hoping for very limited BJP influence and low Aam Aadmi Party penetration as the reason, and must be told that the former Baroda MP and Baroda Royal Satyajit Singh Gaikwad is also contesting against BJP rebel Madhubhai Srivastav from the Vagodia seat. So an MP, a royal, is now contesting from a Congress ticket as an MLA candidate. That's very interesting. For the Aam Aadmi Party, they are hoping to make inroads in specific seats. They're hopeful of using BJP's rebel problem to their advantage. There are very, very high hopes from this seat called Manjalpur. Now, why is Baroda significant? It's the third most populous district after Ahmedabad and Surat. 13 assembly segments, 49% urban population and about 50% rural population, 5.3% scheduled caste population, 27.6% scheduled tribe population, which is why the whole rural and urban mix makes it very, very interesting. One reserve seat for SC, 3 seats reserved for STs, and Baroda is also known as the chemical and fertilizer industry hub, apart from being, of course, a cultural hub. Okay, let's now quickly
get you this interview from one of the very prominent rebels of the Bharatiya Janata Party, who's contesting independently, a six-time MLA called Madhubai Srivastava. Listen into this conversation. हमारे साथ हैं मधुभाई श्रीवास्तव. मधुभाई, आप छः बार से विधायक रह चुके हैं और इस बार जब टिकट कटा भारतीय जनता पार्टी से तो आप बागी हो गए और अब आप जो हैं वो निर्दलीय लड़ रहे हैं. आपकी एक अलग ही पर्सनैलिटी रहती है जिसकी वजह से लोग आपको जानते हैं. आप फिल्म भी बना चुके हैं, एक कॉन्ट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी के रूप में भी आपको देखा जाता है. लेकिन ये जो आप बागी हो गए हैं, इससे आपको क्या उम्मीद है कि आप सही में कुछ कर पाएंगे या भारतीय जनता पार्टी का विश्लेषण सही है? एक तो पहली बात है कि मैं बागी नहीं बना हूँ. हाँ. मेरे को बुलाया गया था. हाँ. मैं पहले निर्दलीय चुनाव जीता 1995 में. हाँ. और ऐसे वोट से जीता था मैं. हाँ. कि भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, जनता दल सबके वोट गिनो. हाँ. तो भी उससे भी ज्यादा वोट से मैं हाईएस्ट वोट से जीता था सन 1995 में. हाँ. उसके बाद बीजेपी ने मुझे बुलाया था और 5 दफे बीजेपी ने मुझे टिकट दी. हाँ. और 5 दफे एक ही विस्तार में जीता हूँ. हाँ. जिसका बागोड़िया 136 मत विस्तार होता है, एक बड़ौदा तालुका आता है, एक बागोड़िया तालुका आता है. हाँ. दो तालुका का एक विधानसभा विस्तार. हाँ. बनता है. हाँ. और अभी फिर से चुनाव वही 1995 दोबारा, ये चुनाव 5 तारीख को है और 8 तारीख को काउंटिंग होगा. 8 तारीख के काउंटिंग में देख लेना, उसी 1995 में जो वोट मुझे मिला था उससे भी ज्यादा वोट 8 तारीख को मिला. तो आपको कहना है आपको बीजेपी की जरूरत नहीं थी, आप पहले भी निर्दलीय जीते थे और अब आगे भी जीते जाएंगे, उसमें तो कोई दो मत की बात. हाँ. नहीं है ना. बीजेपी को मैंने सपोर्ट करा है. हाँ. निर्दलीय चुनाव जीतकर मैंने. हाँ. बीजेपी को सपोर्ट किया है. हाँ. और जब बीजेपी का वाघोड़िया के अंदर जन्म नहीं हुआ था तो भारतीय जनता पार्टी को मैं चुनाव जीत के लाया हूँ. पर मधुभाई, ये भी बोला जाता है कि आप ठीक है, आप बीजेपी के साथ थे, 6 टर्म के विधायक रहे, 95 का आप उदाहरण दे रहे हैं, आप निर्दलीय थे, लेकिन फिर आप ऐसी ऐसी बात बोल देते हैं जो कि पार्टी को आप एम्बेरसिंग सिचुएशन में डाल देते हैं. जैसे कि आपने ये बोल दिया कि जो समर्थन नहीं करेगा उसको गोली मार देनी चाहिए. देखो, गोली तो किसको मारना है. हाँ. आपको ये उस बारे में भी बोला मैं कि मेरे कार्यकर्ता की, मेरे मत क्षेत्र के कार्यकर्ताओं की कोई बेन की मस्करी करेगा या कोई मेरे कार्यकर्ता की कॉलर पकड़ेगा तो अवश्य गोली चलाऊंगा मैं. अपने आप को आप भाजपा का इंसान मानते हैं या नहीं? जैसे अगर आप फर्ज कीजिए चुनाव जीत जाते हैं तो फिर आप अपने आप को बीजेपी का हिस्सा मानेंगे या अब हो गया सब अलग अलग हो गया? देखो, चुनाव में जीत रहा हूँ. हाँ. और चुनाव इतने जंगी बहुमती से जीतने वाला हूँ. हाँ. और किसको सपोर्ट करना वो तो मेरे कार्यकर्ता और मेरी कमेटी कहेगी कि भाई झाड़ू वाले को सपोर्ट करना है या कांग्रेस को सपोर्ट करना है या भाजपा को सपोर्ट करना है. अच्छा, ये तीनों ऑप्शन दे दिए आपने. हाँ, तीनों ऑप्शन दे दिए. मतलब आप भी, आपके लिए खुला है, कांग्रेस भी खुला है, बीजेपी खुला है और निर्दलीय रहना भी खुला है. निर्दलीय मेरे कार्यकर्ता कहेंगे वही करना है. उनके बदौलत से तो मैं चुनाव जीतता हूँ और उनके बदौलत से चुनाव जीतकर वो कहेंगे वही करूंगा, वो कहेंगे तो राजीनामा देंगे, दे दूंगा. मेरे कार्यकर्ता कहेंगे वही करूंगा और जीत निश्चित है, उसमें कोई दो मत की बात. ऐसा क्यों है कि यहाँ बड़ौदा में ही आसपास अगर आप देखें तो 3-4 ऐसे लोग हैं जिनकी टिकट कटी है और सब निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं? औरों की बात अलग है. हाँ. मैं निर्दलीय चुनाव जीता था. हाँ. मैं निर्दलीय चुनाव जीतकर पार्टी में गया हूँ, पार्टी में पहले से नहीं गया हूँ. निर्दलीय जीतकर मेरे को पार्टी बुलाकर ले गई और मैं 5 दफे चुनाव लड़ा. 5 दफे चुनाव के दरमियान में बीजेपी के सिंबल पे, पर मैंने चुटनी का एक फंड भी 1 रुपया नहीं लिया पार्टी के पास से. पार्टी को मैंने उल्टा फंड दिया होगा उनका कुछ कार्यक्रम के लिए, पर मैंने कभी पैसा लिया नहीं. मेरे ख्याल फिल्म विल्म भी बनाई थी आपने. हाँ. गुजरात का लाइन आपकी एक फिल्म थी. हाँ, लाइन ऑफ गुजरात बनाई थी. लाइन ऑफ गुजरात बनाई थी और लाइन ऑफ गुजरात के अंदर मैंने इंस्पेक्टर का रोल बजा था. अच्छा, आप इंस्पेक्टर बने थे? यस. Yes. मैंने मेरी जवानी में 50-50 के साथ अकेला लड़ा हूँ. अच्छा. 50-50 आदमी के साथ लड़ा हूँ. उस टाइम पे टॉकीज का जमाना था. हाँ. अल्पना, अप्सरा, विहार, टॉकीज का जमाना था. हाँ. उस टाइम पे
50 50 के साथ अकेला लड़ा था वो। शेर तो अकेला जंगल में चलता है और शेर शेर ही रहता है। एक मेरा आखिरी सवाल ये है, बड़ौदा में और आपका जो क्षेत्र है वागोड़िया और ये तमाम क्षेत्र के लिए आज प्रधानमंत्री एक रैली कर रहे हैं। जाहिर सी बात है प्रधानमंत्री अपना पूरा बल पूरा सहयोग अपने कैंडिडेट्स को दे रहे हैं, ऐसे में आप अपने आप को कहां पाएंगे? देखो मैं हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूं। उनके साथ जब कार्यकर्ता थे, प्रचारक थे नरेंद्र मोदी जी बड़ौदा में, उनके साथ मैं स्कूटर पे चलाऊं उनको बिठाकर, नरेंद्र मोदी जी को, नरेंद्र मोदी जी को एक हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री मानता हूं। नरेंद्र मोदी को पूरे दुनिया के अंदर अच्छा काम करा उनको मैं मानता हूं, उनके लिए बुराई नहीं कहता हूं, वो तो आगे बढ़ते जाए उसके लिए मेरा धन्यवाद है। आपको किसी ने ये नहीं बोला कि मत लड़ो? आप कह रहे हैं कि अगर मोदी या अमित शाह ने बोला होता तो आप फिर नहीं लड़ते? नहीं लड़ते, सही बात है। जिस तरह रूपानी जी को मांग लिया, नितिन भाई का मांग लिया, लोगों ने सबका मांगा, तो मेरा ही मांग लिया होता मैं दे देता, मैं नहीं लड़ता और पार्टी का सेवक बन के सेवा करता। पर मेरे को टिकट देने का बोला, मीडिया में आ गया, कंफर्म हो गया चिल्ली तक पर नीचे के लोगों ने, जो इनका स्वार्थ था और स्वार्थ के लिए मेरी टिकट कट करी है। इसलिए मेरी प्रजा नाराज है, मेरा कार्यकर्ता नाराज है, मेरी सब लोग दोस्त नाराज है। उन लोगों ने कहा कि आपको निर्दलीय लड़ना है, 1995 में जिस तरह निर्दलीय लड़े थे ऐसे वोट मिले थे, ऐसे वोट दिलाएंगे, आप लड़ो मधु भाई, आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ में। अच्छा मधु भाई ये बताइए, ये जो आप ये पहनते हैं, मैं देखता हूँ आपके समर्थक भी ये सब पहनते हैं, ये इसका वैल्यू क्या है? ये सब मंत्र मंत्रेला है। हाँ। कोई बापू ने मंत्र के दिया है, कोई महाराज ने मंत्र के दिया है। हाँ। ये वो मंत्र है। हाँ। कि मंत्र के लिए कोई हमको छू नहीं सकता है या हाँ। कोई हमको खराब नहीं कर सकता है। हाँ। अच्छा। कोई हमको मूठ नहीं मार सकता, कोई हम पे जादू नहीं मार सकता है। हाँ। इसलिए मंत्र के पैर मंत्रा के वो पैर है। हाँ। हाँ। चलिए बहुत बहुत बधाई आपको और शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। थैंक यू। उठो जागो, रणवीर हो जाओ, दुश्मनों की छाती में लटकते तीर हो जाओ, मां भौम की इज्जत बचाने रणभूमि में निकल जाओ। सो अ सिटी एंड अ रीजन विच बोस्ट्स ऑफ सच ब्यूटीफुल स्ट्रक्चर्स लाइक दिस न्याय मंदिर ऑफ लक्ष्मी विलास पैलेस ऑफ यू नो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्यूटीफुल वाटर बॉडीज एज यू कैन सी राइट हियर हैज नाउ पॉलिटिकली बिकम अ सॉर्ट ऑफ अ नर्व सेंटर फॉर the rebels in the Bharatiya Janata Party. Is this actually rebel trouble or will the rebels just lose and they will not be able to stand the might of the Bharatiya Janata Party, or none of this will happen and perhaps either a new entrant or the grand old party will be able to spring up a surprise? Let's put this to a discussion. मैं इस वक्त स्वागत करना चाहता हूं निशांत रावल, आप प्रवक्ता हैं कांग्रेस पार्टी के, स्पोक्सपर्सन ऑफ द कांग्रेस पार्टी। निशांत रावल थैंक यू सो मच। विनय चौहान जी हैं प्रवक्ता स्पोक्सपर्सन ऑफ द आम आदमी पार्टी, थैंक यू वेरी मच। और हमारे साथ डॉक्टर जयेश शाह, आप ऑथर हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। ऐसा माना जाता है कि आपके विचार थोड़ा सा भारतीय जनता पार्टी की तरफ रुझान रखते हैं। आपका सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सबसे पहले निशांत जी आपसे शुरू करना चाहता हूं, इससे पहले कि आपसे पूछूं, बागियों का केंद्र बन गया है बड़ौदा, आपको लगता है इससे बीजेपी को नुकसान पहुंच सकता है? जी बिल्कुल संकेत जी, देखिए जो पार्टी बीजेपी चिल्ला चिल्ला के बोलती थी गुजरात में और स्पेसिफिकली बड़ौदा में कि हम तो कैडर बेस्ड पार्टी है जी, हम तो डिसिप्लिन वाली पार्टी है जी, आज पहली बार 27 साल के भारतीय जनता पार्टी के कुशासन में हमें बड़ौदा डिस्ट्रिक्ट में ऐसा देखने को मिला कि तीन तीन ऐसे सिटिंग MLA जिनको बीजेपी को निकालना पड़ा और बागी बन गए और वही लोग अभी बीजेपी के उम्मीदवार को हराने में लगे हैं। देखिए कांग्रेस से तो बाद में फाइट होगी उनकी, पहले उनके ही उम्मीदवार से उनकी फाइट होने जा रही है। उस समय पे कांग्रेस बहुत अच्छे मार्जिन से जीतेगी, ऐसी एक बहुत। लेकिन ऐसा है निशान जी, आप ये बताइए, रिबेल्स एग्जिस्ट इन एवरी कैंप, जिसको टिकट नहीं मिलती वो हमने चुनाव हर चुनाव में देखा है वो बागी हो जाता है, तो ये तो हमने कांग्रेस में भी देखा, आपके भी अहमदाबाद के हेडक्वार्टर्स में कोई प्लेट नोच रहा था, कोई बिल्डिंग को डिफेस कर रहा था, तो बागी क्राइसिस आपकी पार्टी में भी? बिल्कुल, देखिए संकेत भाई, अहमदाबाद के हमारे राजीव गांधी भवन कार्यालय में जो हुआ था एक नेता के लिए, किसी ने आके नेम प्लेट को इरेज कर दिया था, 24 घंटे में वो सारे कार्यकर्ता वापस आ गए थे और अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूशन में काम करने लगे थे। लेकिन कांग्रेस का जो लिस्ट
182 सीट्स का जो लिस्ट बाहर आया कैंडिडेट्स का, आपको एक भी कांग्रेस का सिटिंग एमएलए जिसको टिकट नहीं मिली? हमने 5-5 सिटिंग एमएलए को चेंज करके नए लोगों को चांस दिया है, इस बार किसी ने भी अपक्ष में से उम्मीदवारी नहीं नोंदाई है। अपक्ष में से आपके ही पार्टी के लोगों के सामने लड़ना और थोड़ा बहुत गुस्सा दिखाना, उसमें फर्क होता है। कांग्रेस एक बिन सांप्रदायिक पार्टी है, कांग्रेस में लोकशाही है। अगर मुझे मेरे स्टेट के, मेरे राज्य के हमारे प्रेसिडेंट से कोई प्रॉब्लम है, अध्यक्ष से प्रॉब्लम है। देखिए, पिछली बार यहाँ पर जो मेरी गणित है, आप मुझे सही कर सकते हैं, मेरे ख्याल 10 या 13 विधानसभा क्षेत्र यहाँ पर आते हैं, जिसमें से 4 कांग्रेस को गए, 9 भारतीय जनता पार्टी को। ये तब जब ये माना जा रहा था कि बहुत गुस्सा है बीजेपी के खिलाफ, तब ये हालत थी। इस बार आप कैसे उम्मीद कर रहे हैं और कितनी उम्मीद कर रहे हैं? नहीं देखिए, सिटी एरिया में 5 सीटें हैं अभी, और नया सीमांकन है उस हिसाब से 5 सीटें हमारी डिस्ट्रिक्ट एरिया में। डिस्ट्रिक्ट में लगभग ऑल सीट्स हम लोग जीतने वाले हैं, और सिटी में भी हम मैक्सिमम ट्राई कर रहे हैं कि इस बार जो 27 साल से हमारा यहाँ पे एक भी एमएलए का सीट नहीं मिला, उसमें हम ट्राई कर रहे हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा सीटें इस बार चर्न करने की कोशिश। 5 से 6 सीट का आपका अनुमान? जी, डिस्ट्रिक्ट में तो बिल्कुल 5-5 विधानसभा कांग्रेस के हस्त तक जाने वाली है, सिटी में हमारी मेहनत जा रही है। जयेश जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि ये जो बागी हैं, रिबेल्स, ये कितना बड़ा सिरदर्द है भारतीय जनता पार्टी के लिए? एक्चुअली भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत बड़ा वार्निंग बेल है 2022 का चुनाव। 2017 में या 2012 में या 2005 में भारतीय जनता पार्टी में जो रिबेलियस होते थे उसको 2 या 4 दिन में उसको कंट्रोल कर देते थे, 1 या 2 लड़ लेते थे पार्टी के सामने, बाकी ज़्यादा नहीं। इस बार जो रिबेलियन हुआ है, वो रिबेलियन में करीब 18 उम्मीदवार पार्टी के, आप सोचिए 19 लोग जो है, 19 लोगों को सस्पेंड करना पड़ा। 18 लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं बागी के रूप में। आप मानते हैं बड़ी संख्या है? वो बहुत बड़ी संख्या है भारतीय जनता पार्टी के लिए, बहुत बड़ी संख्या है। भारतीय जनता पार्टी ऐसा कभी नहीं हो। फिर दूसरा, भारतीय जनता पार्टी के पास डैमेज कंट्रोल के लिए, क्राइसिस मैनेजमेंट के लिए बहुत बड़ी टीम है, ऐसे वो दावा करते हैं। पहली बार इस बार भारतीय जनता पार्टी ने, मैं बड़ौदा की बात करूं तो बड़ौदा के 3 बागी है, वाघोड़िया की सीट पर मधुभाई श्रीवास्तव, पादरा की सीट पर दीनूभाई पटेल, और तीसरा बागी सावली। 3 बागी हो गए जो राहुल जी कांग्रेस में जाकर के लड़े, तो 3 बागी हो गए। तो उसमें एक्चुअली ये 3 नहीं, वैसे देखा जाए चौथा भी बागी है, डभोई की सीट पर जो बालकृष्ण पटेल जो है कांग्रेस के उम्मीदवार, वो भाजपा के धारासभ्य थे पहले। तो बड़ौदा में 4 बागी है। तो हकीकत में जब मधु श्रीवास्तव और दीनू मामा को समझाने की बात आई थी, तो गुजरात के गृह मंत्री जो युवा मंत्री है, हर्ष सांघवी, उसको भेजा गया था। अब जो दिग्गज नेता है, 6 बार से चुनाव जीत के आते हैं, उनको समझाने के लिए वो जो उनकी जो स्ट्रेटेजी थी वो गलत थी। जब वो स्ट्रेटेजी को टर्न करने गए, सीआर पाटिल खुद आए, तब बहुत लेट हो चुका था। तो ये क्राइसिस मैनेजमेंट और डैमेज कंट्रोल में भारतीय जनता पार्टी इस बार थोड़ा बहुत हद तक वो नहीं, ये आप तो कंप्लेसेंसी की ओर इशारा कर रहे हैं कि ठीक है मोदी यहाँ के हैं, अमित शाह यहाँ के हैं, लेकिन जो लोग डे टू डे लेवल पर मैनेज कर रहे हैं, आपको लगता है वो थोड़ा सा बहुत कैजुअली ले लिया है उन्होंने बागी वाले मसले को? कैजुअली तो लिया, और साथ साथ ऐसा हुआ कि कैजुअली तो लिया, लेकिन जो बीजेपी की एक इमेज थी डैमेज कंट्रोल की, वो इस बार नहीं कर पाए। और ये जो मधु नुकसान करेगा या नहीं? नुकसान तो सीट वाइज अलग होगा। अब आप देखिए कि मधु श्रीवास्तव है जो वाघोड़िया से दबंग के कैंडिडेट है, मधु श्रीवास्तव के लड़ने से वो खुद हमेशा 1 बार अपक्ष से जीता, 5 बार भारतीय जनता पार्टी से जीता। अब उनके सामने एक सक्षम अपक्ष और है, मतलब वो खुद अपक्ष लड़ रहा है, इंडिपेंडेंट लड़ रहा है, एक धर्मेंद्र सिंह वाघेला करके, वो भी अपक्ष लड़ रहा है। साथ में आम आदमी पार्टी का कैंडिडेट है, कांग्रेस का कैंडिडेट सत्यजीत गायकवाड़ है, साथ में भारतीय जनता पार्टी का पटेल कैंडिडेट है जो जिला प्रमुख रहे चुके हैं। सत्यजीत गायकवाड़ वो राजघराने वाले तो ये कैंडिडेट है। तो यहाँ पर इतना इंटरेस्टिंग सिनेरियो हो रहा है कि उस सिनेरियो में मधु श्रीवास्तव तो जीतेंगे नहीं, भारतीय जनता पार्टी को भी होप रखनी बहुत मुश्किल है वाघोड़िया की सीट पर। लेकिन मैं एक बात ये बताऊँ, चाहे धर्मेंद्र सिंह वाघेला जीते, मधुभाई तो जीतने वाले नहीं है, अगर जीते, तो दोनों अगर जीते तो फिर हमारे गुजराती में कहावत है, घी ढला तो कहाँ ढला, खिचड़ी में ही ढला, खाने में ही ढला। तो ये अल्टीमेटली जाने वाले वापस भारतीय जनता पार्टी, मतलब जो भी जीते वो उसके बाद जीत के चाहे निर्दलीय भी रहे वो बीजेपी में चले जाएं। वैसे पादरा में भी ये दीनू मामा जो अपक्ष लड़ रहे हैं, वो पहले भी एक बार अपक्ष जीत चुके, अपक्ष हार चुके। आपका ये मानना है कि कोई भी जीते नेट नेट वो बीजेपी का, अल्टीमेटली बीजेपी, क्योंकि दीनू मामा भारतीय जनता पार्टी में। इतनी पॉलिटिकल एनालिसिस करके आपने अंत में बीजेपी को ही जिता दिया? जीता नहीं दिया है,
मैं रियलिटी बता रहा हूँ, आप मुझे चुनाव के बाद 8 दिसंबर के बाद मुझे 15 दिसंबर को फोन करके बताना। जयेश भाई मैं ये करूंगा। ये दो कैंडिडेट जो अपक्ष जीते और वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल, आपको ये बताते हैं, देखिए पीछे इस तरीके से लगातार कैंपेनिंग चल रही है, दिस नॉन स्टॉप कैंपेनिंग गोइंग ऑन। अभी थोड़ी देर पहले कांग्रेस का इसी तरीके से रिक्शा पर कैंपेनिंग हो रही थी, अब बीजेपी की। लेकिन चौहान साहब मैं आपसे जानना चाहता हूँ, यहाँ पर जो ट्रेडिशनल पार्टीज हैं उनकी अगर बात करें तो उनका ये मानना है आप नॉन स्टार्टर हो, आपका जमानत जब्त होगी। कांग्रेस पार्टी ने तो पहले, मुझे याद है आलोक शर्मा जी अभी कुछ दिन पहले आए थे और उन्होंने एक तख्ती उठा करके बोला था जीरो, और उन्होंने बोला था इसको सेव कर लो, मैं 8 दिसंबर को आप देखना यही नतीजा आएगा। यहाँ जो बागी विधायक हैं या जो कुछ भी हैं उसमें आप अपने आप को कहाँ पाते हैं? जी देखिए, बात अभी इन्होंने की कि हमारी जमानत जब्त होगी, ऐसी बातें ये दिल्ली और पंजाब में भी करते थे। हाँ। और किसकी जमानत जब्त हुई वो आप जानते हो अच्छी तरह से। गुजरात में आज एक परिवर्तन का लहर चल रहा है और ये लहर जो है वो इस तरह से है, और कुछ वोटर इतने साइलेंट है और इतने से डरे हुए हैं बीजेपी वालों से कि वो लोग अपना नाम जो है जाहिर में बताना नहीं चाहते। लेकिन हमारे पास में जब हम लोग उनके पास में जाते हैं तो हमें सिर्फ इशारों से बताते हैं कि भाई अब आपकी बारी, ठीक है। तो हमें इस बार लग रहा है कि हम लोग यहाँ पे बड़ौदा के अंदर सब ज़्यादा से ज़्यादा सीट निकाल रहे हैं। मांजलपुर की बात करें तो आप देख सकते हो कि योगेश काका जो है उन्होंने किस तरह से जो दादागिरी से उन्होंने सीट ली। मुझे लगता था कि बीजेपी के अंदर कोई यंग कैंडिडेट आएगा, कोई मुझे अच्छा सा टक्कर देगा, मैं फौजी हूँ, मुझे फौज में लड़ने का शौक था और मुझे लड़ने के लिए एक अच्छा सा एक सामने युवा सशक्त युवान मिलेगा। परंतु अभी मैं वो काका का सिर्फ आशीर्वाद ले सकता हूँ और उनको कह सकता हूँ कि आप बस अभी इस बार छोड़ दें, और जनता भी आपसे बहुत त्रस्त है और अभी अब वो हमारे लिए खड़ी है और आम आदमी पार्टी मांजलपुर में बहुत बड़े फासले से जीत रही है। All right, the Prime Minister too was in Vadodara today. He held a number of rallies. By the way, over the weekend, he's going to come for the third time. And by the end of that, he would have already done 23 rallies in Gujarat. That's a huge number for a Prime Minister. So he was in Vadodara. Let's quickly listen in what he had to say. Congress nu model etle vanshavad. કોંગ્રેસ નું મોડેલ એટલે પરિવારવાદ, કોંગ્રેસ નું મોડેલ એટલે જાતિવાદ, કોંગ્રેસ નું મોડેલ ની પહેચાન સંપ્રદાયવાદ, વોટ બેંક પોલિટિક્સ, આજ કોંગ્રેસ ની પહેચાન। અને કોંગ્રેસે સત્તામાં ટકી રહેવા માટે ભાગલા પાડો, સમાજના જેટલા ટુકડા થઈ શકે એટલા ટુકડા કરો, शहर ने गामडा जोड़े लड़ाओ, गामडा ने शहर जोड़े लड़ाओ, आ जाति ने पहली जाड़ी जोड़े, आ जाति ने पहली जाति जोड़े, आ जिला ने पहला जिला, आज कर्या करवानू। अने इतले बीजी पाजी करामत कई लोगों ने पछाता ज राखवाना, लोगों की स्थिति एवी राखवानी के कायम गरीबों ने बिचारा ने हाथ लांबो कई उभा रहेवू पड़े अने सरकार मां बाप कई कई आपे। So the next time when the Prime Minister comes back, he is going to hold a lot of rallies in phase 2 constituencies also, and the Big Bang seat, which clearly, despite all the resentment and anger of GST, of Patidar agitation, still voted for the BJP in 2017, the Prime Minister will go there. And speaking of the Prime Minister campaigning, the BJP has launched its big guns in Surat. Today, three big guns were there holding road shows. JP Nadda, Amit Shah and UP Chief Minister, all of them were doing road shows and holding public meetings in, you know, preparing perhaps Surat for the big show by the Prime Minister later this week. So with that, we come to the end of this edition of Election Radar, breaking news from election-bound Gujarat. We'll get you some more reports tomorrow. Till then, good night and good luck.